हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का टूवर्ड सक्सेस में। और आपका एलपी शिफ्ट 2 के अंदर जो आपका पार्ट बी है उसमें हीट इंजन जिसकी ट्रेड है, तो वहाँ से क्या क्या क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं उनको मैं यहाँ पर कवर कर रहा हूँ। और इससे पहले एक वीडियो मैं बना चुका था पार्ट बी के लिए, जो कि आपकी फर्स्ट शिफ्ट से क्वेश्चन थे। अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो उन्हें भी देख लीजिए, ताकि आपको आइडिया लग जाए कि किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। सेकंड शिफ्ट में कैसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनको डिस्कस करते हैं, और उनके सिमिलर क्वेश्चंस जो भी बन सकते हैं उनको भी साथ में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन पूछा गया था कि वर्नियर कैलिपर्स का अल्पतांक, जिसको हम बोलते हैं लिस्ट काउंट, वर्नियर कैलिपर्स का जो लिस्ट काउंट होता है वो कितना होता है। तो आप लोगों को पता है, अगर नहीं पता है तो याद रखिएगा, क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, फिर से रिपीट भी हो सकता है। तो 0.02 mm का जो होता है लिस्ट काउंट होता है, अल्पतांक होता है वर्नियर कैलिपर का। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, डीजल इंजन में एयर फ्यूल कहाँ मिलता है। तो डीजल इंजन के अंदर अगर हम बात कर रहे हैं तो एयर फ्यूल जो होता है कंबस्शन चैम्बर के ही अंदर मिलता है। ये आप लोगों को पता होगा। कैसे? जब एयर अंदर आ जाती है और उसके बाद वो कंप्रेस हो जाती है, उसके बाद इंजेक्टर की हेल्प से फ्यूल को इंजेक्ट कर दिया जाता है और फ्यूल बर्न हो जाता है। डीजल इंजन के अंदर स्पार्क प्लग यूज नहीं करते, ये आप लोगों को पता होगा, क्योंकि डीजल इंजन जो है ये खुद ही बर्न हो जाता है। जो डीजल इंजन के अंदर फ्यूल है ये खुद ही बर्न हो जाता है एयर की हेल्प से। एयर का टेम्परेचर बढ़ा दिया जाता है और डीजल जो है वो बर्न हो जाता है कंबस्शन चैम्बर में। तो ये मिलते कहाँ हैं? कंबस्शन चैम्बर में मिलते हैं। लेकिन वहीं अगर पेट्रोल इंजन की बात करें कि पेट्रोल इंजन के अंदर जो एयर फ्यूल का मिक्सर है वो कहाँ पर तैयार होता है, तो वो होता है आपका कार्बोरेटर के अंदर। तो यहाँ पर एक डिफरेंस भी आ जाता है। जो डीजल इंजन है इनके अंदर कार्बोरेटर यूज में नहीं लाया जाता, जबकि जो आपके पेट्रोल इंजन है इनमें कार्बोरेटर प्लस स्पार्क प्लग दोनों ही प्रयोग में लाए जाते हैं। और डीजल इंजन में कार्बोरेटर और स्पार्क प्लग यूज में नहीं लाए जाते। क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है आपका। नेक्स्ट है आपका, सिलेंडर के फायरिंग ऑर्डर आपसे पूछे गए हैं। ठीक है, तो ये कुछ आपसे दो मतलब कुछ फायरिंग ऑर्डर होते हैं, ये आपको याद रखने हैं। जैसे सिलेंडर, जो फोर्थ इंजन सिलेंडर की बात यहाँ पर हो रही है कि फोर इंजन सिलेंडर जो होता है, फोर सिलेंडर इंजन में फायरिंग ऑर्डर क्या होता है। ठीक है, तो दो तरीके से हो सकता है फायरिंग ऑर्डर। इनलाइन इंजन की बात कर रहे हैं, एक दूसरा भी होता है उसे भी बात करेंगे। तो 1 3 4 2 इसका मीनिंग क्या होता है? इसका मीनिंग ये होता है कि जो फायरिंग होगी फोर इंजन सिलेंडर के अंदर वो सबसे पहले 1 वाले में होगी, फिर तीसरे में होगी, फिर चौथे में होगी और फिर दूसरे में होगी। ये फायरिंग ऑर्डर जितना सही होगा उतनी ही नॉकिंग की प्रॉब्लम कम होगी, इंजन के अंदर वाइब्रेशन कम होंगे। तो बहुत ही सही तरीके से रखा जाना चाहिए फायरिंग ऑर्डर, ताकि नॉकिंग की प्रॉब्लम कम हो। तो दूसरा ऑर्डर क्या होता है? पहले 1 में होगी, फिर 2 में फायरिंग होगी, फिर 4 में होगी और फिर 3 में होगी। तो ये दो हैं फायरिंग ऑर्डर जो आपको याद रखने हैं। और कौन कौन से हैं वे मैं आपको बता देता हूँ। अगर 3 सिलेंडर इंजन की बात करें, 3 सिलेंडर इंजन जो होते हैं उनके अंदर फायरिंग ऑर्डर क्या होगा? उनके अंदर जो फायरिंग ऑर्डर होता है वो होता है 1 3 2। ठीक है, और वहीं अगर हम बात करें 6 सिलेंडर इंजन के अंदर, ठीक है, 6 सिलेंडर से भी आपसे पूछा जा सकता है, रेयर केस है अगर आपसे यहाँ से बने क्वेश्चन। 6 के अंदर 3 4 बन सकते हैं, मैं आपको बता रहा हूँ, एक दो आप याद रखिएगा। 1 3 5 6 2 4, एक तो ये बनता है आपका। ठीक है, दूसरा क्या बनता है? दूसरा बनता है आपका 1 4 2 6 3 और 5, दूसरा ये बनता है। आप इन दोनों को याद रखिएगा। अगर 6 सिलेंडर से पूछा जाए तो ये बनता है, 3 सिलेंडर से 1 3 2 बनता है, 4 सिलेंडर का हमने यहाँ पर बात की है। और ये 4 सिलेंडर का जो क्वेश्चन है ये है हॉरिजॉन्टल जो इंजन है, अगर आपसे वो पूछ लिया जाए उसका क्या होता है तो आपको उसको भी याद रखना है। ये वाले किसकी हम बात कर रहे हैं? ये बात कर रहे हैं हम इनलाइन इंजन की। ये जो मैंने लिखा है ये कौन सा है? इनलाइन इंजन। ठीक है, इन लाइन इंजन, ये इनलाइन इंजन का फायर ऑर्डर है। अगर हॉरिजॉन्टल अपोज्ड इंजन की फायरिंग ऑर्डर की बात करें 4 सिलेंडर में, तो वो हो जाता है 1 4 3 2, 1 4 3 2। ये होता है हमारा हॉरिजॉन्टल इंजन के अंदर। ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से आपका बनेगा। समय के बाद इंजन वाल्व का खुलना क्या कहलाता है? तो वाल्व, एक तो आप वाल्व टाइमिंग डायग्राम जो है एक बार अच्छे से याद कर लें, वहाँ से क्वेश्चन पूछे गए हैं। आपके फर्स्ट शिफ्ट में पता लगा है कि वाल्व टाइमिंग डायग्राम से क्वेश्चन आया है, तो आप उसको पढ़ के जाइएगा। और इस क्वेश्चन को आप देखिए, समय के बाद इंजन वाल्व का खुलना क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है लैगिंग। ठीक है, लैग कहलाता है। और समय से पहले
खुलने को कहते हैं लीड। ठीक है, समय से पहले खुलने को क्या बोला जाता है? लीड बोलते हैं। पोर्ट किस प्रकार के इंजन में प्रयोग किए जाते हैं? तो पोर्ट जो होते हैं ये 2 स्ट्रोक इंजन के अंदर प्रयोग में किए जाते हैं, जबकि 4 स्ट्रोक इंजन के अंदर जो प्रयोग में लाए जाते हैं उन्हें हम कहते हैं वाल्व। क्या बोलते हैं? उनको बोला जाता है वाल्व। वाहन पार्किंग में किस प्रकार के ब्रेक का प्रयोग किया जाता है? तो वाहन पार्किंग के लिए जब वाहन को खड़ा करते हैं, किसी भी व्हीकल को खड़ा करते हैं, तो उसमें एक हैंड ब्रेक होता है, और हैंड ब्रेक जो होता है ये मैकेनिकल टाइप का एक ब्रेक होता है जो प्रयोग में लाया जाता है पार्किंग के लिए। इसको हम कई बार इमरजेंसी में भी प्रयोग में ले लेते हैं। अगर मान लिया हमारे नॉर्मल ब्रेक खराब हो जाए तो हम हैंड ब्रेक का प्रयोग करके गाड़ी को स्पीड को कम कर सकते हैं। एक क्वेश्चन आता है आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, हाइड्रोलिक ब्रेक सिस्टम जो है वो किस सिद्धांत पर कार्य करते हैं? तो हाइड्रोलिक जो ब्रेक सिस्टम है वो हमारे पास्कल के सिद्धांत पर कार्य करते हैं। तो इस क्वेश्चन को याद रखिएगा, हो सकता है आने वाली शिफ्ट में आपसे पूछें। लीफ स्प्रिंग, जो लीफ स्प्रिंग होती है आपने देखा होगा ऑटोमोबाइल में अंदर यूज में लाई जाती है, ऑटोमोबाइल्स के अंदर इस तरीके की लीफ स्प्रिंग होती है। ये नंबर में आपसे पूछा गया है, शॉक अब्जॉर्बर के रूप में काम कार्य करती है। तो नंबर में आपसे पूछा गया है कि ये कितने नंबर इनका जनरली हम यूज में लेते हैं। तो इनका जो जनरली नंबर होता है वो 5 से 7 के बीच में होता है, या तो आप 5 ले लीजिए, 6 लीजिए, 7 लीजिए। इस प्रकार के नंबर हम इसको जनरली प्रयोग में लेते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। रेडिएटर के जोड़े किस द्वारा बनाए जाते हैं? किसके द्वारा बनाए जाते हैं? मतलब सोल्डरिंग होती है, उनमें वेल्डिंग होती है। आपने रेडिएटर देखा है, सबसे पहले तो रेडिएटर का जो फंक्शन है वो आपको पता होना चाहिए। रेडिएटर का फंक्शन क्या होता है? कूलिंग के लिए प्रयोग में लेते हैं। ठीक है, इसमें वाटर यहाँ से गिरता है, उनको संवहन के द्वारा, जो कन्वेंशन होता है उसके द्वारा इसके अंदर कूलिंग होती है रेडिएटर के। ये भी आपसे पूछा जा सकता है। तो रेडिएटर के अंदर कन्वेंशन यानी कि संवहन के द्वारा कूलिंग होती है, और इसके जो ये वाले जोड़ होते हैं ना, इनके जोड़ को जो जोड़ा जाता है वो सोल्डरिंग के द्वारा जोड़ा जाता है। ठीक है, ताकि बाद में इनको इजीली हटाया जा सके, और जो ये लॉसेस है मटेरियल का ये हमारा ना हो। और इसके मटेरियल की बात करें तो कॉपर तांबे के ये बनाए जाते हैं रेडिएटर, क्योंकि जो इनकी हीट कंडक्टिविटी है वो ज़्यादा होती है तांबे की और कॉपर की। तो इसलिए इनको हम बनाते हैं तांबे या कॉपर के, हीट कंडक्टिविटी अधिक होने के कारण, और साथ में इनमें जो रस्ट की प्रॉब्लम होती है वो भी नहीं होती। कैम्बर का कोण कितना होना चाहिए? तो कैम्बर का कोण जो है वो 2 डिग्री से अधिक नहीं होना चाहिए। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, फिर से भी रिपीट होगा, याद रखिए। भारत के अंदर जो C10 नंबर है, पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि C10 जो नंबर होता है वो किसको रिप्रेजेंट करता है, किसकी रेटिंग को बताता है। तो C10 होता है डीजल के लिए। इसकी एक ट्रिक आप याद रख सकते हैं, C के बाद आता है D। ठीक है, एक C10 होता है और एक होता है ऑक्टेन, और O के बाद आता है P। ऑक्टेन किसकी रेटिंग को बताता है? पेट्रोल की रेटिंग को। और C10 किसकी रेटिंग को बताता है? डीजल की रेटिंग को। तो ये क्वेश्चन पूछा गया है आपका, C10 किसकी रेटिंग, भारत के अंदर C10 की रेटिंग कितनी होती है? क्या होता है? ये 40 से 50 अंदर यूज में लेते हैं। जबकि अगर हम बात करें ऑक्टेन की, जो ऑक्टेन होता है उसकी नंबर की बात करें भारत के अंदर कितना यूज होता है, तो वो होता है 80 से 95, 80 से 95 की जो रेटिंग होती है वो होती है हमारी ऑक्टेन नंबर की। तो दोनों नंबर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। C10 डीजल के लिए यूज करते हैं, भारत के अंदर 40 से 50 चलती है रेटिंग। ऑक्टेन पेट्रोल के लिए यूज में लेते हैं, और 80 से 95 इसकी रेटिंग है भारत में। तो ये क्वेश्चन थे जो मुझे मिले हैं। अगर आप पेपर देखे हैं तो आप भी कमेंट कर सकते हैं अपने क्वेश्चंस को। और ये वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो उसको लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि और स्टूडेंट तक भी ये वीडियो पहुंचती रहे। थैंक यू फॉर वाचिंग दिस वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आप हमारे साथ नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाएं, ताकि जो नेक्स्ट वीडियो है उनका नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच जाए।